दोस्तों आज मैं अपने नए नए ट्रैक्टर को देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हो रहा था। तभी अचानक से मुझे मेरे दादाजी की याद आ जाती है कि उनके पास भी एक ट्रैक्टर था जिसका वो बहुत ही ज्यादा ख्याल रखते थे। और मेरे दादाजी का ट्रैक्टर अभी भी हमारे घर के पीछे ऐसे ही पड़ा हुआ है, तो क्यों ना उस ट्रैक्टर को आज चलाया जाए। और दोस्तों मैं यहाँ आकर देखता हूँ तो ये ट्रैक्टर बहुत ही ज्यादा पुराना हो चुका है, ये स्टार्ट भी होगा या नहीं। फिर भी हम लोग कोशिश करके देखते हैं, शायद दादाजी के आशीर्वाद से ट्रैक्टर स्टार्ट हो जाए। और दोस्तों ये ट्रैक्टर तो एक ही बार में स्टार्ट भी हो जाता है और बढ़िया तरीके से चल भी रहा है। और दोस्तों इस ट्रैक्टर में मैं सुपर सीडर को ऐड कर लेता हूँ और भाई ये तो बढ़िया तरीके से खेत की जुताई कर रहा है। तो दोस्तों यदि आप भी अपने गेम के अंदर दादाजी के इस ओल्ड ट्रैक्टर को लेना चाहते हो तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करके हमारी आईडी को फॉलो कर लो। इस वाले